So if you have any doubt regarding superposition theorem, so you can ask me within 5 minutes. In this duration, who are remaining, they will join. Hello. Yeah, this is a quick doubt again. Yeah, tell me. Sir, UT portion. Friends, I posted in Google Classroom. That is your syllabus. Google Classroom नहीं देखा? नहीं देखा क्या? क्या assignment नहीं मिला D division? Okay. Yeah. Okay. Sorry. So I will post. Okay. Actually, I posted in Google Classroom for Division C. I forget to post in Division D, na? Okay, so I will post. Send कर देना. Yes, I will post. No problem. Notification is there for unit test 1 that objective question may or may not be from your assignments. So it is not confirmed that all the questions will be from your assignments. Subjective will be from your assignments. No problem. So this, yeah, tell me. So do you know when the exam is? When is the exam, the date for the exam? You will get the timetable. I think BEE paper is 5th one. So that will be, I think, 17. Okay. So hope so for basic electrical engineering, that will be for 17th of March. Because always BEE paper is a 5th one. But if they change according to their convenience, so it may be changed also. Okay. Will be there, you will be notified. Okay, so let's start. Koi doubt rahega to kal inform kar dena, so I will clear your doubts. Okay, sir, assignment kab tak submit karna hai? Dekhiye, meri taraf se koi strictness nahi hai, but if you solve the assignments, that will helpful for your you can say unit test. So if you submit before the unit test, that will be okay. Yeah, so if it is on a Wednesday, so you can submit before Wednesday. If it is on Tuesday, so you can submit before Tuesday. Okay. So aapke paas timetable aa jayega, so according to that you have to submit. But assignment aisa mat kariye, just copy and submit. Okay. What is the meaning of assignment that you have to understand? That you have to practice whatever I explain over there, na, that you have to practice assignments. The assignments are there. Most of the questions I already solved in the class. So that is the based on that concepts which I explained over there. So I hope you will understand what is the purpose of assignments. So don't just copy and scan and submit. Do your own self. Either it is right or not. Either it is correct or not correct, no problem. But if you solve your own, then only you can understand where you are having you are facing the problems. Ask with me, and you can solve out your doubts. So definitely that will helpful for you if you solve your assignments with your own. Okay. So I'm going to present a lecture based on Thevenin theorem and Norton theorem. So tell me once again, is it audible or not, students? Yes, sir. Yeah. Okay. So yeah. What is Thevenin theorem? Okay. So basically, Thevenin theorem. There is one statement is there that whatever the circuit is given, that circuit you have to convert in an equivalent circuit. So basically, before applying Thevenin theorem, you have to convert your given circuit into the equivalent circuit. So kya karna hai sabse pehle? First convert given circuit into the equivalent circuit. Sir, share screen dikh raha nahi hai. Yeah, yeah. Okay. Yeah. One second. Not is visible? Yes, sir. Okay. So what we have to do whenever we want to apply the Thevenin theorem,
what should be the first step? We have to convert our given circuit into the equivalent circuit. Equivalent circuit. That equivalent circuit is called Thevenin equivalent circuit. Thevenin's equivalent. Why it is called Thevenin equivalent circuit? Because we have to convert in the form of Thevenin theorem. So that's why its name is a Thevenin equivalent circuit. Equivalent circuit. The Thevenin equivalent circuit will like this. This one. This is the your load resistance. And this is your RTH and this is VTH. What is VTH? This VTH is called Thevenin voltage. This RTH is called, so whatever circuit is given, you have to convert that circuit in this form. So kya karna hai ki koi bhi jo circuit diya hoga na usme se puchega find the current through a particular branch. Kisi ek branch se current puchega aapko. So what you have to do, just you have to consider that branch as a load branch, load resistance. जिस भी ब्रांच में करंट पूछेगा ना उसको क्या कंसीडर कर लेंगे आप? लोड रेजिस्टेंस कंसीडर. दैट लोड रेजिस्टेंस जो भी सर्किट होगा, दैट सर्किट यू हैव टू कन्वर्ट इन दिस थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट. इक्विवेलेंट सर्किट. सो इन थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट यू आर हैविंग वन वोल्टेज सोर्स एज वेल एज वन रेजिस्टेंस. सोर्स इज रिप्रेजेंटेड बाय VTH, दैट इज कॉल्ड थेवेनिन वोल्टेज. RTH is representation of internal resistance of this equivalent circuit, that is called Thevenin resistance. इसका मतलब क्या हो गया कि जो भी सर्किट गिवन है, एक सपोज एक सर्किट ऐसा सर्किट गिवन है, फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल सपोज किया ऐसा सर्किट है, यहाँ वोल्टेज दिया हुआ है, like we are having one voltage source also, ऐसा सर्किट दिया हुआ है. और उन्होंने पूछा कि इस ब्रांच में करंट फाइंड करिए by the use of Thevenin circuit. So ab Thevenin se aapko agar is branch pe current find karna hai to sabse pehle kya karna padega, is branch ko consider karenge ki ye ek load resistance. Kya consider karenge? This is a load resistance. Okay, then load resistance ko remove karenge to ye open ho jayega. So jo circuit bachega, whatever circuit is there, that circuit you have to convert in this equivalent circuit. So itne bade circuit ko आपको इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करना है. तो उसमें क्या क्या मिलेगा आपको? यू विल गेट वन वोल्टेज सोर्स एंड वन रेजिस्टेंस. जो वोल्टेज सोर्स होगा, दैट वोल्टेज सोर्स इज कॉल्ड थेवेनिन वोल्टेज, एंड व्हाटएवर रेजिस्टेंस यू आर गेटिंग फ्रॉम दैट इक्विवेलेंट सर्किट, फ्रॉम दिस गिवन सर्किट, दैट इज कॉल्ड थेवेनिन रेजिस्टेंस. ओके, तो इस सर्किट को किसमें कन्वर्ट करना है? इक्विवेलेंट सर्किट में कन्वर्ट. ओके, उसमें क्या मिलेगा आपको? एक वोल्टेज सोर्स और एक रेजिस्टेंस जो उसके सीरीज में लगा हुआ है. क्या होगा? ये तो मालूम है कि वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस, दैट इज ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज. सो इस वोल्टेज सोर्स के साथ ये रेजिस्टेंस कैसे लगेगा? सीरीज में लगेगा. तो ये तो मिल जाएगा आपको, बट VTH का वैल्यू क्या होगा? देखिए यहाँ पर दो वोल्टेज सोर्स था V1 V2 एंड यू आर हैविंग मैनी रेजिस्टेंस, लाइक फोर रेजिस्टेंस से जाते हैं. Equivalent circuit, you are required only one voltage source and one resistance. So how you can convert this, and what will be the value of this voltage, that is called Thevenin voltage, and what will be the resistance value, that you have to calculate before performing Thevenin theorem. Okay, students. Yes. Okay. So what are the procedure for finding VTH and RTH? So steps kya hain isko find karne? Okay, so main aapko represent kar raha hu. Ye point samajh mein aa gaya sabhi ko students? Tell me students, is it audible or not? Yes sir. Okay, so what we have to do, hame ek jo bhi circuit diya hua hai us circuit ko equivalent circuit mein convert karna hai. उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा? VTH का वैल्यू चाहिए होगा और RTH का वैल्यू चाहिए होगा. सो VTH कैसे कैलकुलेट करेंगे और RTH कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये हमें देखना है. ओके, सो मैं इसको रिमूव करके आपको दिखा रहा हूँ कैसा होगा. देखिएगा, लुक, स्टेटमेंट क्या है? इट स्टेट दैट अ
है टैन इक्विवेलेंट सर्किट, जैसे मैंने बताया कुछ भी दिया है उसको किस में कन्वर्ट कर लेंगे, इक्विवेलेंट सर्किट में कन्वर्ट कर लेंगे। इक्विवेलेंट सर्किट में क्या क्या होगा, एक सोर्स होगा उसको बीटीएस बोलेंगे और एक रेजिस्टेंस होगा उसको आरटीएस बोलेंगे जो उसके सीरीज में लगा होगा। फिर क्या करेंगे, द ओपन सर्किट वोल्टेज, अब हमें देखो जो वीटीएच आएगा वो कैसे आएगा और आरटीएच कैसे आएगा, सो वीटीएच इज कॉल्ड ओपन सर्किट वोल्टेज एंड आरटीएच इज कॉल्ड इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। ओके, वीटीएच को क्या बोलेंगे, ओपन सर्किट वोल्टेज, इसको और भी क्या बोलेंगे, थेवेनिन वोल्टेज, वीटीएच लिखते ना उसको थेवेनिन वोल्टेज बोलो या ओपन सर्किट वोल्टेज बोलो, आरटीएच को क्या बोलेंगे, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, सो देखिएगा अगर मैं आपसे बोलूं वीटीएच कैसे कैलकुलेट करें, सो वीटीएच कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, सपोज ये आपके पास ऐसा सर्किट है, सपोज यू आर हैविंग दिस सर्किट V1, V2, R1, R2, R3 एंड R4, ये लोड रेजिस्टेंस हो गया, इसमें करंट फाइंड करना था, तो सबसे पहला काम क्या, वी हैव टू रिमूव दिस लोड, वी हैव टू रिमूव दिस लोड, अगर रिमूव करेंगे सो यू विल गेट लाइक दिस, ऐसा ओपन सर्किट हो जाएगा यहाँ पर, यस ये ओपन हो गया ऐसा मिलेगा। सो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू सपोज द टर्मिनल्स ए एंड बी एंड यू हैव टू कैलकुलेट द वोल्टेज, यहाँ पर टोटल वोल्टेज क्या होगा वी और ए और बी के अक्रॉस, V1 है और V2 है, ठीक है, सो ए और बी के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, दैट इज कॉल्ड थेवेनिन वोल्टेज। वोल्टेज कैलकुलेट करने का तरीका क्या हो गया, ओपन सर्किट वोल्टेज, वी हैव टू कैलकुलेट वोल्टेज अक्रॉस दिस ओपन टर्मिनल, दैट इज कॉल्ड थेवेनिन वोल्टेज। फर्स्ट स्टेप हाउ टू कैलकुलेट वीटीएच, सेकंड स्टेप इफ यू वांट टू कैलकुलेट द आरटीएच, सो फॉर कैलकुलेशन ऑफ आरटीएच आरटीएच कैसे कैलकुलेट करेंगे, for calculation of RTH first step remove load, सबसे पहला काम क्या है, ये जो load resistance लगा हुआ है उसको remove करेंगे, जब remove करेंगे तो second step क्या होगा, all voltage source or voltage source and and current source are replaced by their internal resistance. सबसे पहला काम क्या करना है हमें, सबसे पहला काम करना है कि जो भी लोड रेजिस्टेंस है, लोड रेजिस्टेंस मतलब क्या हुआ, जिस भी ब्रांच में करंट फाइंड करना है सबसे पहले उसको क्या कर देंगे बेटा, ओपन कर देंगे, ओपन किया ये ओपन टर्मिनल ऐसे आ गए, फिर क्या करेंगे, ऑल वोल्टेज सोर्स एंड करंट सोर्स आर रिप्लेस्ड बाय देयर इंटरनल रेजिस्टेंस, मींस जो भी वोल्टेज लगे हुए हैं या करंट लगे हुए हैं उनको उनके इंटरनल रेजिस्टेंस से रिप्लेस करेंगे। Explain about this concept that replaced by their internal resistance. When you will replace by their internal resistance, then sources are practical. जब सोर्सेस प्रैक्टिकल होगा तभी तो उनके पास इंटरनल रेजिस्टेंस होगा ना, then only you can replace by their internal resistance. But if they are ideal, then what you will do? We will replace them by short circuit and open circuit. Yeah, very good, very good, very good. If this is a voltage source, so we have to replace like a short circuit, and if it is a current source, we have to replace by open circuit if they are ideal. Very good. So isko aur bhi kya likh sakte hain, that all source voltage source or short circuited and all current sources should be open circuited. Got it students? ये point clear हो गया सभी को? तो जितने भी voltage source हैं उनको सभी को short कर देंगे और जितने भी current source हैं सभी को open कर देंगे। तो मैंने आपको questions बताया था last class में, मैं जो follow करूंगा सिर्फ ये concept follow करूंगा। क्यों? क्योंकि अगर यू प्रैक्टिकल भी दिया है ना तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, आई विल चेंज माई गिवन सर्किट, आई विल कन्वर्ट माई प्रैक्टिकल सोर्सेज इनटू द आइडियल सोर्सेज, वंस आई गेट द सर्किट लाइक आइडियल सोर्सेज देन वी कैन जस्ट रिप्लेस देयर वोल्टेज सोर्स लाइक अ शॉर्ट सर्किट एंड करंट सोर्स लाइक अ ओपन सर्किट। इज इट ओके टू यू स्टूडेंट्स? यस सर।
या सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, अगर प्रैक्टिकल भी दिया है ना, सो वी हैव टू कन्वर्ट दैट प्रैक्टिकल सर्किट टू द आइडियल सर्किट, देन वी हैव टू पुट ओपन सर्किट एंड शॉर्ट सर्किट लाइक करंट सोर्स एंड वोल्टेज सोर्स. ओके, सो ये स्टेप हो गया. फिर क्या करेंगे, यहां से BTS मिल गया होगा आपको, यहां से RTH मिल गया होगा, ये वैल्यू यहां पर पुट कर देंगे. कहां पर? इक्विवेलेंट सर्किट में पुट करेंगे. सो इक्विवेलेंट सर्किट कैसा आएगा फ्रेंड्स, ऐसा बना इक्विवेलेंट सर्किट, दिस इज VTH, ये वैल्यू मिल गया हमको, दिस इज RTH, ये वैल्यू भी मिल गया. अब क्या है, लोड रेजिस्टेंस. लोड रेजिस्टेंस कहां से मिलेगा, ये वैल्यू, दिस वैल्यू, यह तो सर्किट में दिया होगा ना, इसको हमने यूज नहीं किया ना, इसको ओपन कर दिया था. जब इसको ओपन किया था तो इस वैल्यू को यहाँ पर फिर से कनेक्ट कर देंगे, यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, उसका नाम क्या रहा होगा, RL, that is called load resistance. Now I want to find the current through this branch. यही तो मेरा टास्क था ना कि RL में कितना करंट फ्लो होगा, that I want to find. So for that, can I apply either mesh analysis or KVL or you can say Ohm's law? The value of I, according to Ohm's law, V upon R, and R value is RTH plus R. So this is your final answer. Current through a particular branch by the use of Thevenin. A point clear hua students, can you tell me? Yes, sir. Okay, so if you want to find the current, what we have to do? We have to convert given circuit into the equivalent circuit. For equivalent circuit, we are required VTH, RTH and RL. RL is always given in the circuit because the RL is called load resistance in which we want to find the current. And we have to calculate VTH as well as RTH. So how we will get the VTH? For VTH, just we have to remove the load resistance. We will get the open terminals. Jaise hum resistance ko hatayenge, the open terminal mil jayega. So we have to measure the voltage from these two terminals. So, इन्हीं दो टर्मिनल के क्रॉस वोल्टेज मेजर कर लेंगे, दैट वोल्टेज इज कॉल्ड थेवेनिन वोल्टेज. अब आपका मल्टीमीटर होगा तो सर्किट में लगा के तो आप फाइंड कर लेंगे ना, दैट इज वेरी इजी, दैट इज अ प्रैक्टिकल. बट इफ वी आर टॉकिंग अबाउट थ्योरेटिकल, सो थ्योरेटिकल में तो ऐसा नहीं है ना कि आपने दो पिन लिया यहाँ पर प्लॉट किया और वोल्टेज मिल गया. नो, वी हैव टू सॉल्व एंड फाइंड द वोल्टेज. आई विल एक्सप्लेन व्हेनेवर आई विल एक्सप्लेन द न्यूमेरिकल्स. So, यहाँ पर BTH कैलकुलेट करना है, थ्योरेटिकली आसान है, बट प्रैक्टिकली हमें क्या करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा. ओके, सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, RTH. सो RTH का स्टेप बताया, सबसे पहला क्या करेंगे, लोड को हटा देंगे, फिर क्या करेंगे, सभी वोल्टेज है उनको शॉर्ट कर देंगे, शॉर्ट करने के बाद इन दोनों के अक्रॉस रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे. तो जो भी रेजिस्टेंस आएगा दैट रेजिस्टेंस कॉल्ड RTH. RL दिया हुआ है, कनेक्ट करेंगे और करंट का वैल्यू फाइंड करेंगे. फ्रेंड्स टेल मी, स्टूडेंट्स? यस सर. ओके, सो हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, सो हमारा क्लियर हो जाएगा जो भी है. ओके, सो आई एम रिमूविंग दिस. या ओके, लुक, सपोज ये सर्किट गिवन, सिंपल सर्किट दिखाया हुआ है. इस सर्किट में हमें यहाँ पर एक लोड रेजिस्टेंस है और वैल्यू पूछा हुआ है, तो इसको क्या किया, इक्विवेलेंट सर्किट में कन्वर्ट किया. So equivalent circuit means one voltage source and one resistance. This voltage source is called Thevenin voltage and this resistance is called Thevenin resistance. And both are connected in series because this resistance will behave like a internal resistance of this voltage source, and internal resistance of voltage source is always connected in series. This point is clear to you. Okay. So what jo points hai, main already explained kar diya. Ab dekhte hain. Exercise pe solve karte hain problems. Yeah. Okay, so in first question, कोई दूसरा समझ लेते हैं पहले. Okay, this one. You have to find the value of current through this 6 ohm resistance. So where is your 6 ohm? This one. यहाँ पर आपको current find करना है by the use of Thevenin theorem. So verify the result using superposition theorem. So this is a 12 mark question. I think two years back, this question was asked in your university exam for 12 marks. Okay, so this question we will solve here. We will take for this question, so be present. Because we have to solve both methods. We have to solve Thevenin se bhi solve karna hai, aur superposition se bhi solve karna hai. Okay, so main isko ek blank page leke aapko solve karta hun. So, wait a second, students. I need a second.
Wait, students. फ्रेंड्स मैं इसको न्यू पेज पे सॉल्व कर रहा हूँ. यस, क्या है क्वेश्चन हमारे पास? तो हमें स्पेस ज्यादा चाहिए होगा ना, इसलिए मैंने यहाँ पर कैलसी है सभी के पास? स्टूडेंट्स टेल मी, कैलसी सभी के पास है? यस सर. ओके, यस यस यस. तो जो मैं कैलकुलेशन बताऊंगा ना, वो सॉल्व करके मुझे बताते जाना. This is 4 ampere. Here, resistance is 10. This is the circuit. इसने draw किया, check करो सारी value ठीक है. 4 ampere, 10 volt, 10 ohm, 2 ohm, 5 ohm, 3 ampere, 6 ohm. Is it okay? यही circuit था ना, draw किया सभी ने? Yes. Yes. Okay. Good. Yes. Yes. Okay. Good. Look, अब हमें क्या करना है? इसको Thevenin theorem से solve करना है. तो सबसे पहला मैंने क्या step बताया? Equivalent circuit. तो इक्विवेलेंट सर्किट के लिए क्या क्या चाहिए? एक तो लोड चाहिए, लोड रेजिस्टेंस, उसका वैल्यू गिवन है 6. कैसे पता चला? क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है फाइंड द वैल्यू ऑफ करंट थ्रू दिस 6 ओम रेजिस्टेंस. अगर 6 ओम से पूछा है, इसका मतलब ये लोड रेजिस्टेंस हो गया, तो RL का वैल्यू हो गया 6. अब हमें क्या क्या फाइंड करना है? RTH फाइंड करना है और VTH फाइंड करना है. ये टास्क है, क्योंकि जैसे हमें RTH VTH मिल जाएगा ना, सो वी आर एबल टू ड्रॉ इक्विवेलेंट सर्किट. सो व्हाट आर द स्टेप्स टू कैलकुलेट VTH? सो सबसे पहले VTH के लिए देखते हैं. तो यहां मैं लिख दो कैलकुलेशन ऑफ VTH. स्टूडेंट्स, कैलकुलेशन ऑफ VTH में सबसे पहला स्टेप मैंने क्या बताया? रिमूव लोड रेजिस्टेंस. सबसे पहला स्टेप मैंने यही बताया ना, सबसे पहले क्या करेंगे? लोड को रिमूव करेंगे. सो रिमूव द लोड एंड ड्रॉ द सर्किट. रिमूव द लोड एंड यू विल ड्रॉ द सर्किट. द सर्किट विल लुक लाइक दिस. ऐसा ही सर्किट होगा स्टूडेंट्स की नहीं? टेल मी. यस, 3 एम्पियर, वेरी गुड, 10, यस सर, 2, यस सर, यही सर्किट होगा. अब हमें क्या करना है? फ्रॉम दिस टू ओपन टर्मिनल्स आई पुट द नेम ए एंड बी, वी वांट टू कैलकुलेट द वोल्टेज. सो अब मुझे आप बताइए कि ये जो ए और बी के अक्रॉस वोल्टेज है, वो सेम वोल्टेज यहां पर भी होगा कि नहीं होगा? स्टूडेंट्स, करंट सोर्स पे जो इस टर्मिनल्स हैं, इनका वोल्टेज और ए और बी पॉइंट का वोल्टेज सेम होगा या नहीं होगा? होगा स्टूडेंट्स. क्यों? क्योंकि दोनों पैरेलल में है ना, देखिए. होगा स्टूडेंट्स, होगा, बिकॉज बोथ आर कनेक्टेड इन पैरेलल. कैसा कनेक्टेड स्टूडेंट्स? बोथ आर पैरेलल. यस, गुड. सो ये दोनों पैरेलल में है. ये देखिए पैरेलल में तो वोल्टेज सेम होता है. अब आपको करंट सोर्स के क्रॉस कितना वोल्टेज है कभी भी नहीं फाइंड कर सकते. This is not the accurate point to calculate voltage across the current source. कभी भी आप current source के terminal पे कितना voltage है आप find नहीं कर सकते. उसका reason होता है क्योंकि internal resistance उसका parallel में connected होता है. Okay, leave it. But ये दो terminal के साथ ये भी तो आपका parallel में है कि नहीं? Tell me. Yes sir. हाँ.
ये दोनों टर्मिनल और ये दोनों टर्मिनल, तीनों पैरेलल में है कि नहीं? सो व्हाट एवर वोल्टेज यू विल गेट एट दी टू टर्मिनल ए एंड बी, सेम वोल्टेज यू विल गेट एट दीज टू टर्मिनल्स एंड द सेम वोल्टेज यू विल गेट अक्रॉस दिस 5 ओम रेजिस्टेंस. मींस व्हाटएवर वोल्टेज यू आर हैविंग अक्रॉस 5 ओम रेजिस्टेंस, सेम वोल्टेज यू आर हैविंग अक्रॉस दिस टर्मिनल एज वेल एज अक्रॉस दिस टर्मिनल. Want to calculate the VTH, so VTH will be voltage across 5 ohm. Is it true or not? Tell me. ये सही बात है कि नहीं? कि जो भी वोल्टेज 5 ओम के क्रॉस होगा वही वोल्टेज तो VTH होगा. पैरेलल में है ना स्टूडेंट्स? टेल मी, ये पैरेलल में होने की वजह से इन तीनों टर्मिनल पे वोल्टेज सेम होगा या नहीं होगा? ये पॉइंट नहीं क्लियर हो रहा तो मैं दूसरी तरीके से बता. मैंने क्या बताया था, ये टर्मिनल शॉर्ट सर्किट है ना कि नहीं है? ये भी शॉर्ट सर्किट है. सो इफ टर्मिनल्स आर शॉर्ट सर्किटेड यू कैन कंसीडर द टर्मिनल लाइक अ सिंगल पॉइंट. कंसीडरिंग दिस 3 पॉइंट्स एज अ सिंगल पॉइंट दैट ईच एंड एवरी पॉइंट विल बी इक्वल. तीनों पॉइंट पे वोल्टेज सेम होगा ऊपर की तरफ, तीन पॉइंट पे वोल्टेज सेम होगा नीचे की तरफ. वोल्टेज across 5 ohm or these two terminals both are same, so koi difference nahi hai. So main yahan par kya karne wala hu ki if I want to calculate voltage at these two terminals, that means I will calculate my voltage across 5 ohm resistors. Is it okay students? 5 ohm pe calculate yes, kar sakte na? Yes. ab dekhiyega, ab maine yahan par calculate kyon nahi kiya, ye bhi to malum hona chahiye sir. Main aapne yahan par kyon calculate kiya, yahan par calculate kyon nahi kiya? Students tell me, अगर ये ओपन है तो क्या यहाँ पर कोई करंट फ्लो होगा क्या? नहीं फ्लो होगा. अगर करंट ही फ्लो नहीं होगा, सो इफ करंट इज नॉट फ्लोइंग, सो आइडियली आप सॉरी थ्योरेटिकली यू कैन नॉट कैलकुलेट द वोल्टेज. आपके पास मल्टीमीटर है तो आप इन दोनों टर्मिनल पे ए और बी पे पुट करके वोल्टेज फाइंड कर लेंगे, पर थ्योरेटिकली फाइंड नहीं कर पाएंगे ना, क्यों? क्योंकि करंट फ्लो नहीं हो रहा. प्रैक्टिकली पॉसिबल है, थ्योरेटिकली पॉसिबल नहीं है. तो हमें 5 ओम के अक्रॉस वोल्टेज फाइंड करना है. 5 वोल्ट के अक्रॉस कैसे फाइंड करें? यहां पर वोल्टेज हम कैसे फाइंड करें? रेजिस्टेंस तो गिवन है. अगर हमें इस ब्रांच में कितना करंट फ्लो हो रहा है वो मिल जाए तो पॉसिबल है कि नहीं स्टूडेंट्स? यस सर. तो देखिए बहुत सारे तरीके हैं. आप इसमें केसीएल अप्लाई कर सकते हैं, नोडल एनालिसिस, केवीएल अप्लाई कर सकते हैं. ओके, जो भी आप चाहे अप्लाई कर सकते हो. कौन इज द बेस्ट ऑप्शन आपको क्या लगता है? सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा है? ओम्स लॉ. बेटा ओम्स लॉ के लिए आप देखिए एक सोर्स के साथ सॉल्व कर सकते हैं. लास्ट क्लास जब मैंने सुपर पोजिशन सिखाया था ना, सो ओम्स लॉ मैंने लगाया था कब? जब इंडिविजुअल सोर्सेस लगा रहे थे. लेकिन यहां पर क्या है, एक टाइम पे तीन सोर्सेस हैं. जब एक से ज्यादा सोर्स होता है तो डायरेक्टली ओम्स लॉ नहीं अप्लाई होता है. तो उसके लिए नोडल से, यस नोडल इज द बेस्ट ऑप्शन. ऑप्शन केवीएल भी है, एक और ऑप्शन है सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन. क्योंकि अगर इस करंट सोर्स को वोल्टेज में कन्वर्ट करेंगे ना, उसके बाद नोडल अप्लाई करेंगे तो एक ही नोड बचेगा. सो आपको इक्वेशंस को सिंप्लीफाई नहीं करना पड़ेगा. अभी आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास कितने नोड्स हैं? एक ये नोड्स है, एक ये नोड्स है, एक रेफरेंस नोड है. सो आपके पास 2 इक्वेशंस आएंगे. तो आपको 2 इक्वेशंस सॉल्व करनी पड़ेगी. सो इट्स अप टू यू, आप जैसे भी सिंपलीफाई करना चाहें. ओके, आप इसको सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करके एक क्वेश्चन में हम लोग बहुत सारे मेथड्स यूज कर सकते हैं. मतलब कि सिर्फ एक ही नोडल से कर रहे तो वही से करना है. हमें क्या है यहाँ पर, इस ब्रांच पे करंट चाहिए. अब ये आप पे डिपेंड करता है आप कौन सा मेथड अप्लाई करके यहाँ पर करंट फाइंड करना चाहते हैं. दैट्स इट. वहां पर से मेंशन कर दीजिएगा और ये करंट का वैल्यू आपको फाइंड करना है. आंसर राइट होना चाहिए, मेथड कभी भी मेंशन नहीं होता. उसमें मेंशन हुआ कि इसको हमने थेवेनिन से सॉल्व करना है, उसके बाद उसके इंटरनल पार्ट को सॉल्व करने के लिए यू कैन अप्लाई एनी ऑफ द मेथड. ओके, यस. हम एक दो मेथड से सॉल्व कर लेते हैं इसको. ज्यादा मेथड से आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं. लास्ट क्लास में मैंने 3-4 मेथड से किया ना, तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए कि सर I1 किसका था, I2 किसका था.
मेथड से सॉल्व करते हैं. किसी ने नोडल बोला तो सबसे पहले मैं नोडल से सॉल्व करता हूँ, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट्स ने जिसने बोला पहले उसी को मेथड को मैं फॉलो करूंगा. ओके, नोडल से करके देख लेते हैं. नोडल के लिए सबसे पहला काम क्या है बताइए? नोड सिलेक्ट करना. कितने नोड्स हैं? टेल मी. तीन. वेरी गुड, तीन है. एक यहां पर है देखिए, क्योंकि एक ब्रांच, दो ब्रांच, तीन ब्रांच, एक यहां पर है, ये सब तो सेमी पॉइंट है, और एक नीचे है. नीचे सब शॉर्ट है तो एक ही पॉइंट मानेंगे, उसको क्या लिख देंगे? रेफरेंस पॉइंट. रेफरेंस पॉइंट का वोल्टेज क्या होता है? जी, नंबर ऑफ नोड्स. आउट ऑफ नोड्स वन नोड एज अ रेफरेंस नोड. फिर तीसरा पॉइंट क्या होता है? तीसरा पॉइंट क्या होता है? केसीएल अप्लाई करते हैं ना. यस सर. इनकमिंग करंट मान लिया, उसको मैंने VA सपोज किया, उसको VB सपोज किया वोल्टेज. नाउ करंट नहीं मालूम, मैंने इस डायरेक्शन में सपोज किया. इसमें नहीं मालूम, मैंने इस डायरेक्शन पे सपोज किया. इस पे नहीं मालूम, मैंने इस डायरेक्शन पे सपोज किया, और इस पे इस डायरेक्शन पे सपोज किया. यहां तक किसी को डाउट है क्या स्टूडेंट्स? टेल मी, डाउट है क्या? नो सर. ओके, नाउ केसीएल एट नोड ए. केसीएल एट नोड ए should be equal to outgoing current. Discussion. Four. Incoming. Sir, tell me, four. Outgoing. Two. Yes, very good. Yes, very good. Very good. अब I1 का वैल्यू बताइए, कौन बताएगा? Tell me. -0/10. VA -0/10. Very good. मैंने जीरो नहीं लिखा, ठीक है? कोई फायदा नहीं ना जीरो लिखने का. Yes. I2. Tell me, I2 का वैल्यू क्या होगा? कौन बताएगा? इससे पहले किसी ने बोला, किसी और ने बोला, क्या बोला था? टेलमी, 10 यूज करके किसी ने बोला ना, ये वी ए माइनस बी बी से पहले किसी स्टूडेंट ने बोला था, किसी गर्ल्स स्टूडेंट ने बोला था. क्या है टेलमी? Yeah, VA minus 10, because here we are having one voltage source in between of the two nodes. Last class में मैंने क्या बताया था कि अगर किसी दो voltage के node के बीच में कोई voltage source given है, तो हम देखते हैं कि उसके बाद वाला sign क्या है. Yes, so we have to put this voltage source with the sign of later one. So बाद वाला sign है minus और voltage है कितना? 10. So यहाँ पर जब मैं नीचे करता था तो VA माइनस 10 माइनस 0 करता था, बट क्या मिलने वाला है मुझे? You will get VB upon 2. पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं आपसे? फिर से मेरी म्यूट, जिसका भी अभी अनम्यूट है ना, म्यूट कर लो. मैं एक्सप्लेन करता हूँ. देखिएगा, इस सर्किट को मैं ऐसे बना रहा हूँ. देखिएगा मुझे, तो एक यहाँ रेफरेंस होता है, यहाँ कुछ V, टू. इसको सिंप्लीफाई करने के लिए जब इस पे करने का जो मैंने ड्रॉ किया अभी V 5/2, यही मैंने बताया. Oh, अब मैंने बी माइनस, क्योंकि नॉर्मली मैं क्या करता हूँ, अगर ये 5 नहीं होता, नहीं होता ये सर्किट ऐसा होता तो क्या होता मुझे बताइए? तो क्या होता आंसर? बी माइनस 0/2 होता. yes, इसका मतलब क्या हुआ? मैं जीरो क्यों किया?
क्योंकि ये रिफरेंस रिफरेंस होता है, इसलिए किया, क्योंकि वोल्टेज का डिफरेंस में वोल्टेज V है तो V माइनस 0/2 कर दिया मैंने, ठीक है। देखिए जब मैंने वोल्टेज सोर्स यूज किया -5, लेकिन जीरो करना भूल गए, जीरो जीरो का मतलब नहीं है कोई, इसलिए हम रेफरेंस तो V माइनस 0 होता है ना हमेशा, ये रहेगा। अब देखिएगा ये दो केस हो गया, तीसरा केस देखिए मैं यहां पर लेके जा रहा हूं, तो यहां रिफरेंस नहीं है, रिफरेंस की जगह में क्या स्टूडेंट्स वी भी है ना, तो यानी जीरो की जगह में वी भी है ना, यहां पर वी ए माइनस 10, लेकिन बाद में क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है क्या आपको, नो यू आर गेटिंग, या आपको वी भी वोल्टेज मिल रहा है, यू आर नॉट गेटिंग जीरो, नीचे की तरफ होता है तो रिफरेंस मिलता है, रिफरेंस में वोल्टेज जीरो रहता है, बट यहाँ पर क्या है आपके पास, आपको V रेफरेंस की जगह में VB वोल्टेज मिल रहा है, सो क्या हो जाएगा VA माइनस 10 माइनस 0 की जगह में माइनस VB हो जाएगा, तो माइनस VB बाई 2, इज इट ओके टू यू और नॉट, टेल मी, अब समझ में आया? यस सर। हाँ तो अभी देखिए नीचे होगा तो रेफरेंस है, रेफरेंस में जीरो होता है इसलिए जीरो कंसीडर करते हैं, बट इस डायरेक्शन में हमने देखा तो हमें क्या मिला, VB वोल्टेज मिल गया, तो इंस्टेंट ऑफ पुटिंग जीरो वी हैव टू पुट VB voltage. I hope this is okay to you, students. Sir, अगर वो 10 volt नहीं रहता तो हम लोग पहले से ही consider करते ना VA minus. Yes, अगर 10 नहीं रहता तो हम क्या लिखते हैं VA minus VB by 2. ये लिखते ना? और सर अगर इसका opposite polarity रहता है तो plus 10 आता था ना? अगर ये पहला terminal negative होता हो बाद plus होता, so we can write VA plus 10 minus VB equal to 0. ये हमेशा माइनस ही होगा, क्यों, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, करंट इज ऑलवेज अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, आप इन जनरली क्या लिखते हैं, आई इक्वल टू बी वाई आर लिखते हैं, बट वी नहीं होता ना, वो वोल्टेज नहीं होता, दैट इज ऑलवेज पोटेंशियल डिफरेंस, बट कोई बोलता नहीं है, आपको सिर्फ यही सिखाया जाता है कि वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस होता है इक्वल टू बी वाई आर, बट दैट्स इज नॉट ट्रू, that V is always potential difference, not a voltage. अब potential voltage क्यों बोल देते हैं? क्योंकि एक terminal को हम reference suppose करते हैं और reference का मतलब हो गया zero. इसलिए V minus zero upon resistance करते हैं. तो in generally क्या बोल देते हैं? V by R. V. Actually it is not V by R. देखो जो भी I लिखते हैं ना, I equal to V minus zero by R होता है. But mathematically it's true that V by R. इसलिए हम लोग बोल देते हैं according to the Ohm's law I equal to V by R. But actually, theoretically, it's not true. I equal to del V by R. Del V means potential difference upon resistance. इसको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया था, okay? So I hope this point is clear to you. Yes. Yeah. Okay. Now, अब इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं इस इक्वेशन को. सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा? 4 into 10 equal to V A plus 5 V A minus 50 minus 5 V B. आप देख लेना कोई अगर मैं मिस्टेक कर रहा हूँ, बिकॉज आई डोंट हैव द सोल्यूशन, ओके, सो इफ आई एम कमिटिंग मिस्टेक तो प्लीज लेट मी नो, किसी को भी डाउट होगा कि मैं मिस्टेक किया ना तो मुझे बताइएगा जरूर, ओके ओके नाउ अब हमें सेकंड करना है केसीएल एट नोट बी, केसीएल एट नोट बी, ओके कौन बताएगा मुझे, टेल मी, इतना सिखाया यार कोई तो बोलो, टेल मी नोट बी पे क्या होगा, आई टू प्लस प्लस थ्री इज इक्वल टू आई थ्री, वेरी गुड वेरी गुड, देखिए इनकमिंग आई टू है, इनकमिंग थ्री है, आउटगोइंग आई थ्री है, सो आई टू प्लस थ्री इक्वल टू आई थ्री, टेल मी आई टू वैल्यू क्या है, वी ए माइनस टेन माइनस वी बी अपॉन टू, वेरी गुड, प्लस थ्री इक्वल टू आई थ्री, आई थ्री का वैल्यू क्या होगा, VB minus 0 upon 5. Very good. VB minus 0 by 5. Very good. समझ में आ गया लग रहा है आप लोगों को, हाँ? Good. Very good. So 10 is calcium हो जाएगा. So क्या आएगा? 5 VA minus कितना हुआ? 10 हुआ ना? तो 5. 50 minus 5 VB plus कितना हुआ इसका? 1 10 30 equal to कितना हुआ? 2 2 VB. So कैसे simplify करेंगे इसको? 5 VA minus 7 VB minus 20. So 20. Equation number 2. Okay.
तो कैलकुलेशन फास्ट रहेगा तो टाइम सेव होता है, सो आप फटाफट कर सकते हैं, लेकिन मिस्टेक भी होने के चांस रहता है ज्यादा फास्ट सॉल्व करने में, बिकॉज इसको मैंने एलसीएम लिया, 10 आया, 2 डिवाइड किया 5 आया, 5 से मल्टीप्लाई किया 1 आया तो 10 आ जाएगा, 10 से मल्टीप्लाई किया 30, इसमें 5 से डिवाइड किया 2 आएगा, 2 भी इसको शिफ्ट किया, सो 5 ए माइनस 7, ठीक है, राइट है, ओके, ये पॉइंट क्लियर हो गया स्टूडेंट्स की नहीं? स्टूडेंट्स यस सर. ओके टेल मी, अब देखो ये तो कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा कैलसी से, तो टेल मी वी एंड वीबी वैल्यू. और भी लोग सॉल्व करिए, अगर इसमें कोई चेंजेस है तो मुझे बताइएगा जरूर, ठीक है? सब आई है. वेरी गुड, आप सभी ने सॉल्व किया. देखिए अगर आप इसमें मेश एनालिसिस से सॉल्व करते ना तो 3 मेश होता आपको सिंपलीफाई करने के लिए, करंट सोर्स हो जाने की वजह से ये सुपर मेश का केस बनता, वो मैं यहां एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि सिलेबस से रिमूव किया है, योर सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है बट उन्होंने रिमूव किया है. ओके सो सबसे अच्छा मेथड ये था केसीएल से था. अब जो फायदा क्या हो गया कि अगर हम केवीएल से करते तो यहां पर करंट फाइंड करते, फिर क्या करते, रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई करते, तब आपको वोल्टेज मिलता, बट यहाँ पर क्या हुआ वीबी डायरेक्ट मिल गया ना आपको, वीबी का वैल्यू, और जो वीबी ये पॉइंट है वो किसके क्रॉस है, मुझे यहाँ पर वोल्टेज चाहिए ना 5 के क्रॉस, यहाँ पर वोल्टेज चाहिए. तो टेल मी स्टूडेंट्स, अगर आपको यहाँ पर वोल्टेज मालूम है और इसका वोल्टेज 0 है, सो इन दोनों का डिफरेंस वीबी हो गया कि नहीं हो गया? मैं रिपीट कर रहा हूं, सुनो, सुनाई दे रहा है ना सभी को? हाँ, देखो अब हमें क्या करना है, 5 ओम के क्रॉस वोल्टेज चाहिए, इसके क्रॉस वोल्टेज क्या है, वीबी माइनस 0 है कि नहीं, इसके क्रॉस रेजिस्टेंस वोल्टेज क्या है, ये और ये इसका डिफरेंस ना, 5 ओम रेजिस्टेंस के क्रॉस वोल्टेज क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ वीबी माइनस 0, वीबी माइनस 0 क्या होगा, वीबी हो गया ना, दैट मींस VTH इक्वल टू वोल्टेज अक्रॉस 5 ओम रेजिस्टेंस दैट इज इक्वल टू वीबी, ये हुआ ट्रू की नहीं, टेल मी इज इट ट्रू और नॉट? तो डायरेक्ट आपको VTH का वैल्यू क्या मिल गया, 19.41 मिल गया कि नहीं मिल गया? हां सर, यस सर, आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू ऑल दैट यू विल गेट वोल्टेज VTH दैट इज इक्वल टू 19.41 वोल्ट. ओके तो जब मैं इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करूंगा तो ये मुझे रिमाइंड करना कि कितना वोल्टेज आया था. ओके ओके अब सेकंड स्टेप हमारा क्या स्टूडेंट्स, टेल मी? RTH फाइंड. RTH फाइंड करना, वेरी गुड. सो मैं नया पेज पे सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है, नोट किया ना सभी ने, स्क्रीनशॉट फॉर योर रेफरेंस, नो प्रॉब्लम. ओके नाउ एक्चुअली मुझे इसी से रिमूव करना पड़ेगा, तो भाई ये मुझे दोबारा ड्रॉ करना पड़ेगा, वन सेकंड, आई विल इरेज समथिंग, मैं रिमूव कर रहा हूँ उसको, ठीक है? तो टाइम काफी चला जाता है ना. आपका इसके बाद किसका लेक्चर है इस सब्जेक्ट का? मैथ्स का. वैशाली मैम ले रही हैं क्या? यस यस यस. ओके मैं मैम से थोड़ा बात करके आपका लेक्चर एक्सटेंड करा दूंगा, ठीक है? बिकॉज ये हमें आज या ये प्रैक्टिस करना ही करना है हमको, बिकॉज ये एग्जाम में आ सकता है इस टाइप का क्वेश्चन. ओके लुक, अब हमें क्या करना है, सेकेंड करना है कैलकुलेशन ऑफ RTH. सर थेवेनिन है क्या यूनिट में? हाँ फर्स्ट में सब आएगा, मैक्सिमम पावर तक है, पर मैक्सिमम पावर का क्वेश्चन नहीं रहेगा, ठीक है? और ऑब्जेक्टिव में वो भी रह सकता है, सो आई एम नॉट श्योर, बट
आपका पूरा सिलेबस आना है, जितना भी डीसी में है ना वो सारा सिलेबस आना है। नहीं होगा तो मैं एक्स्ट्रा लेक्चर लेके अटेंडिंग पेपर तो मैं ही निकालूंगा, बट सिलेबस पूरा रहेगा। ओके यूनिट के लिए असाइनमेंट से है ना, मैंने पहले भी बोला इज इट नॉट फिक्स्ड कि असाइनमेंट में से रहेगा, पैटर्न वही रहेगा। कन्वेंशनल क्वेश्चन मे बी फ्रॉम द असाइनमेंट्स बट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस फ्रॉम ओके, क्योंकि वो मैंने दे दिया तो आपको आंसर मालूम रहेगा, तो डायरेक्ट टिक नहीं कर दोगे आप लोग। सो व्हाट एवर द क्वेश्चंस आई पोस्टेड इन असाइनमेंट्स दैट इज फॉर द रेफरेंस, दैट विल नॉट कम इन योर यूनिट टेस्ट for objective I'm telling, for conventional or descriptive the same questions will come, no problem, objective it will come from outside. I hope this point is clear to you, don't ask again. Okay, yes, ab isme question mein hame kya karna hai, tell me students, sir hame kya karna hai, kya maine bola, kya bolna hai ki hame RTH calculate karna hai, RTH ka sabse pehla step kya hai, tell me, kya maine bataya, note kiya hoga na sabhi ne, रिमूव लोड रेजिस्टेंस लिखा है, लिख भी रहे हो कि नहीं लिख रहे तुम लोग, मेरा काम सर को ही दिया है क्या लिखने का, आप लोग नहीं लिख रहे ऐसा क्या, ठीक है हमें क्या करना है, ये लोड रेजिस्टेंस को रिमूव करना है, जैसे ही रिमूव करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा, मैं इसी को रिड्रॉ करता हूँ, देखिए ओपन करना है, मैंने ओपन कर दिया, हो गया पहला स्टेप, यस यस सर, तो क्या करना है, वी हैव टू रिप्लेस our internal sorry voltage source and current source with their internal resistance. वो कब करते हैं जब practical source होता है, यहाँ पर कोई practical source है क्या, ideal है, कैसे मालूम चलता है, मैंने बोला ना ampere के साथ oblique में resistance लिखा होगा, इस oblique में नहीं लिखा, इसका मतलब क्या हो गया कि ये ideal है, so जितने भी ideal current source है उनको open कर देते हैं और जितने भी voltage source है उनको क्या कर देते हैं, शॉर्ट, ये करंट था मैंने इसको ओपन कर दिया, ये करंट है मैंने इसको ओपन कर दिया और ये वोल्टेज है इसको मैंने शॉर्ट कर, ओके कैसा सर्किट बनेगा देखेंगे, ये देखो मैंने ओपन किया इसको, यहाँ पर ये ओपन हो गया और ये शॉर्ट हो गया, शॉर्ट हो गया और यहाँ पर करंट सोर्स था ओपन हो गया, इतना सर्किट बचा कि नहीं, टेल मी, सिर्फ इतना ही सर्किट बचा, इस करंट सोर्स, इस करंट सोर्स को ओपन किया, यहां से इस करंट सोर्स को ओपन किया और इस वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट किया, सो यही सर्किट बचा ना आपके पास, टेल मी, ये पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं, यस, अब हमें क्या करना है, ओपन टर्मिनल से रेजिस्टेंस का वैल्यू फाइंड करना, यानी ओपन टर्मिनल से रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पर स्टूडेंट बहुत मिस्टेक करते हैं, ओपन टर्मिनल से रेजिस्टेंस का मतलब है कि रेजिस्टेंस अक्रॉस ए बी हमें ऐसा फाइंड करना है, अगर हमें रेजिस्टेंस ए और बी टर्मिनल के अक्रॉस फाइंड करना है, सो स्टार्ट फ्रॉम दिस डायरेक्शन, यहां से स्टार्ट कर सकते हैं क्या स्टूडेंट्स, डायरेक्शन ऐसे दिखाते हैं, क्योंकि अगर यहां से स्टार्ट करेंगे सो टर्मिनल ए एंड बी विल इलिमिनेट दिया, तो ए और बी गायब हो जाएगा कि नहीं होगा, रेजिस्टेंस जिन भी टर्मिनल्स पे रेजिस्टेंस फाइंड करना है, वी कैन नॉट टच दैट टर्मिनल एट द लास्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट तक उसको टच नहीं कर सकते, इज इट ओके, so मैं कहां से स्टार्ट करना, so tell me students, 10 and 2 are connected in series, very good, अब इसमें doubt तो नहीं ना किसी को कि series में नहीं, अब students को doubt हो सकता है, सर ये तीसरा branch क्या है, पर मैंने क्या बताया था, तीसरा branch जाके circuit में connect भी तो होना चाहिए, is it open means current will not flow, that means we are having only two terminals, और ये दो resistance हैं, तो ये दोनों series में हैं, अगर ये ऐसा कनेक्टेड होता ना तो ये पैरेलल में, ये फिर कैसा होता, नाइदर सीरीज नॉट पैरेलल, ये पॉइंट क्लियर है कि नहीं स्टूडेंट्स, बताइए मुझे, 10 और 2 सीरीज में, 10 एंड 2 आर इन सीरीज बिकॉज दिस इज नॉट कनेक्टेड, अगर ये कनेक्टेड होता सो ये दोनों नाइदर सीरीज एंड नॉट पैरेलल हो जाता,
तो कैसा केस आ जाता, स्टार एंड डेल्टा। ये पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं? सो 10 एंड 2 आर इन सीरीज, तो 12 हो गया। तो कैसा सर्किट बनेगा देखिएगा, ऐसा बन जाएगा क्या, ए बी 12 एंड 5, ऐसा होगा कि नहीं होगा स्टूडेंट्स? यस सर। यस, एलर में है कि नहीं? यस सर। सो 12 पैरेलल 5, सो 12 इनटू 5 अपॉन 17, 60 अपॉन 17, सो टेल मी द आंसर। 3.152. वेरी गुड, 3.52। सो दिस इज योर RTH, दिस इज योर RTH। सो यू नो यू गेट VTH दैट इज 90.41, यू विल गेट RTH दैट इज 3.52। सो कैन यू ड्रॉ इक्विवेलेंट सर्किट? यस वी कैन, दिस इज योर इक्विवेलेंट सर्किट। This is your VTH that is 19.41 volt. This is your RTH that is 3.52. Now tell me, this is your RL. And RL का वैल्यू क्या था? जिस पे हमें करंट फाइंड करना था, जिसको रिमूव किया था ना, वो रेजिस्टेंस कितना था? 6 था क्या? Yes, 6. Very good. 6. Yes. अब यहाँ पर हमें करंट फाइंड करना है. So tell me value of current I. That is equal to VTH upon RTH plus RL. So whenever you put 19.41 upon the RTH 3.52 plus 6, you will get 19.41 upon a 9.52. Can you solve and tell me the answer? This is the final answer of current by the use of Thevenin theorem. Tell me. 2.04 ampere. Very good. So please note it down. And the same question we have to perform by superposition theorem, and we have to verify either this is correct or